मैं इलेक्शन कमीशन को खास तौर पे दिल्ली की इलेक्शन के बारे में ये रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ सोचना देना चाहता हूँ भी जितना पैसा पंजाब से एमएलए जो पंजाब के उनकी गाड़ियों से और जहाँ मंत्री हैं उनकी गाड़ियों से सरकारी आज एक गाड़ी पकड़ी भी गई है पंजाब सरकार के नाम पे जो स्टिकर लगा के जिसमें पैसे और बहुत चीजें पकड़ी गई हैं तो ये सारा जितना पैसा है जितनी ऐसी चीजें हैं कपूरथला हाउस जहां पे पंजाब के चीफ मिनिस्टर भगवंत मान रहते हैं चीफ मिनिस्टर रहते हैं वहां पे ये सारा चीजें डंप की जा रही हैं, और चीफ मिनिस्टर की गाड़ी जो पंजाब का बड़ा काफिला है चीफ मिनिस्टर का उसमें ये पैसा जो है बांटा जा रहा है और जिस जिस विधानसभा में वो जा रहे हैं वहां पे वो पंजाब से लूटा हुआ पैसा वहां पे वो बांटा जा रहा है तो इलेक्शन कमीशन इसके ऊपर जल्दी से जल्दी ध्यान दे और कार्रवाई करे क्योंकि एक आज गाड़ी पंजाब सरकार की पकड़ी गई है जिसमें बहुत इलीगल चीजें वहां में बरामद हुई है पर मुझे जो मेरी सूचना है पंजाब से जो हमारे बताने वाले उन्होंने बताया है भी सारा पैसा जो कैंडिडेटों को आम आदमी के क्यों आने वाले दिनों में ये पैसा बांटेंगे वो सारा का सारा पैसा जो आम आदमी के एमएलए अपनी सरकारी गाड़ियों में और मंत्री अपनी गाड़ियों में वो जमा कर रहे हैं भगवंत मान की रहायश जो कपूरथला हाउस में है अबला तो ये सरकारी रेजिडेंस है जो उसमें इलेक्शन कमीशन की जुम्मेवारी है वहां पे चेक करना और वहां से जब इनकी गाड़ियां निकलती हैं काफिला निकलता है वो पैसों से भरी हुई जो है गाड़ियां निकलती हैं और उसे हर शहर के दिल्ली के कोने कोने में पैसा बांटने का काम मुख्यमंत्री भगवंत मान और उनकी लगी हुई जो टीमें उनके साथ उनके काफले में जो गाड़ियां निकलती हैं साथ में क्योंकि सिक्योरिटी होती है बीच में वो गाड़ियां भी निकल जाती हैं तो उस पर ध्यान जरूर देना चाहिए मैं ये इलेक्शन कमीशन को प्रार्थना करना चाहता हूं